तो ये लो दोस्तों, हम आ गए महिंद्रा थार को आज मॉडिफाई कराने। ये आ गया हमारा शोरूम। हॉर्न बजाते हैं। हाँ, खोल दिया। अब इसके अंदर अपनी शिफ्ट हो जाएगी। अब यहाँ पे ब्लैक रंग कराना था, ब्लैक तो हो ही गया। अभी देखते हैं। अब देखो क्या गजब की लगेगी। पूरा स्टिकर सब कराया, चक्का उक्का सारे। देखो देखो क्या गजब की लग रही है। ओ भाई साहब, इतना झक्कास। अब इसमें से हम ऑफ रोडिंग करेंगे, काफ़ी मज़ा आने वाला है। देखो क्या घातक गाड़ी है भाई, बहुत तगड़ी मॉडिफाई करा हूँ। देखो पीछू भी एक लोगो लगा है। हाँ, भगा के चेक करता हूँ। टायर और सारे नया डलवाया हूँ ताकि पहाड़ चढ़ने में दिक्कत ना हो इसको। अगर अब चाय लग रही है अभी। चले रहो, चलो। हाँ देखो देखो, इसके पीछे जो लाइट भी मैंने लगवाया था, फुहारे वाला। गैस जैसे गैस नहीं जलता उस तरीके से लगवाया था। ओ भाई साहब, ये क्या हो गया? साला सीधा ट्रैक्टर ही में ठोक दिया। भाई वैसे तो गलती मेरा ही था यार, मैं रॉन्ग साइड से उसको ठोक दिया बेचारे को। मेरी सारी गाड़ी टूट गई होगी। साला बनवाते ही देर नहीं हुआ। नहीं टूटा तो नहीं है अभी फिलहाल कहीं। इसमें अड़ा के देखता हूँ। इसमें भी अड़ाने के बाद मेरे को लगता है धुआं निकला है, बाकी हुआ कुछ नहीं है। चलो चलते हैं घर पे। तो दोस्तों, अच्छा लगे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर।